गाइज यहाँ सामने आपको एक स्प्लिट एसी नज़र आ रही है जिसमें आवाज़ की प्रॉब्लम आ रहा है, यानी नॉइज़ की प्रॉब्लम है। इस एसी से साउंड की आवाज़ आ रही है जो सोने के टाइम में नींद नहीं लगती है, यानी ये एसी बहुत आवाज़ करता है, इसकी वजह से नींद नहीं आती है। कस्टमर का यही कंप्लेन है कि एसी से आवाज़ बहुत ज़्यादा आता है। ये छोटा सा रूम है जहाँ पे एसी लगाया गया है। इसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि ये एसी बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है, रात में सोने के टाइम में डिस्टर्ब करता है। तो आइए इसको हम चेक करते हैं इसके अंदर प्रॉपर्ली प्रॉब्लम क्या है और इसको सॉल्यूशन कैसे किया जाए। तो उससे पहले हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ में बेल का आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, हम यहाँ पे चेक करते हैं इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है, इस एसी से आवाज़ क्यों आ रही है और कस्टमर को डिस्टर्ब क्यों आ रही है सोने के टाइम में। तो देखिए दोस्तों, अगर किसी भी ब्रांड का एसी है, अगर किसी भी कंपनी की एसी अगर साउंड करता है तो इसका रीज़न 2-3 रीज़न होता है जहाँ पे इसके अंदर प्रॉब्लम होती है। तो सबसे पहले इसका हम जो कवर है, इसका टॉप कवर खोल के हम चेक करेंगे कहीं इसका फ़िल्टर ब्लॉक है या क्या है इसके रीज़न से, तो या बूस इसकी ख़राब हो गई है कि किस रीज़न से ये आवाज़ करता है। तो यहाँ पे हम इसका कवर खोलेंगे और कवर खोल के चेक करेंगे कि इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है, ये आवाज़ साउंड क्यों करता है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले होता क्या है, कभी कभी कोई भी ब्रांड की एसी हो, अगर आपका जो फ़िल्टर ब्लॉक रहेगा और हमारा ये जो ब्लोअर ब्लॉक रहेगा, यानी ज़्यादा धूल मिट्टी से जमा रहेगा तब भी साउंड की आवाज़ आती है, जो फरफराहट की आवाज़ आती है, फरफर करता है, थोड़ा टाइम फरफर करता है, थोड़ा टाइम नहीं करता है। तो यहाँ पे हमने एसी को बंद किया। अब एसी को बंद करने के बाद से इसका जो टॉप पैनल हमने खोल के चेक करना है कि इसके अंदर रीज़न क्या है। तो यहाँ पे देखिए, इसका पैनल साइड में आपको हाथ लगाना है और इसको आराम से खोलना है। तो यहाँ पे खोलेंगे तो यहाँ पे सामने आपको ये फ़िल्टर देखिए, ये फ़िल्टर तो लगता है कि जैसे 2 साल से सर्विस नहीं हुआ है, इसलिए ऐसे प्रॉब्लम है। अगर हम ब्लोअर की इसकी बात करें तो इसको हम ब्लोअर भी चेक करेंगे। अभी ब्लोअर थोड़ा स्पीड में है, घूम रहा है, थोड़ा सा स्टॉप होगा तो मालूम चलेगा क्या ब्लोअर में भी डस्ट है नहीं है। तो यहाँ फ़िल्टर तो आपको क्लियर हो गया। फ़िल्टर की ये बहुत ज़्यादा ब्लॉक होने की वजह से जो ब्लोअर है, जो सकिंग की एरिया होती है, वो सक नहीं कर पाता है, इसलिए वो फर की साउंड करती है। तो ब्लोअर भी देखिए, आप सामने ब्लोअर है, ब्लोअर भी डस्ट से भरा है, इसलिए ये ज़्यादा साउंड करता है, इसी की प्रॉब्लम है और इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे देखिए, हम इसको खोलेंगे और फ़िल्टर को बाहर निकालेंगे। जैसे यहाँ पे देखिए, कॉइल तो आपको एकदम साफ़ है, कॉइल में कहीं आपको डस्ट नज़र नहीं आ रहा है। देखिए कॉइल जो है इसका एकदम साफ़ सुथरा है, लेकिन जो फ़िल्टर है, यहाँ फ़िल्टर बहुत ज़्यादा ब्लॉक है। हमने टैलेंट को बहुत चेक कर बताया है कि आप फ़िल्टर खुद से निकाल के क्लीन कर सकते हैं। तो फाइनली यहाँ पे देखिए, हमने फ़िल्टर क्लीन कर दिया है पूरी अच्छी तरह से। जो कॉइल्स फ़िल्टर के ऊपर से दिख रहा है और यहाँ पे जो ब्लोअर है, ब्लोअर भी अच्छी तरह से हमने इसको क्लीन कर दिया है। पूरा अच्छी तरह से क्लीन करने के बाद से हमने रेडी कर दिया है। अब यहाँ पे अगर आपकी ऐसी प्रॉब्लम आती तो आपको बस कुछ करना नहीं है, आपको फ़िल्टर जस्ट क्लीन करना और ब्लोअर क्लीन करना, आपके 100% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ समझ